जय हिंद देशवासियों, आप सभी का अपने YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपके समक्ष दीपावली पर्व के विषय पर चर्चा करना चाहता हूं, जो कि हमारे लिए और भविष्य के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध होगा। दीपावली का पर्व श्री रामचंद्र जी के अयोध्या वापस आने के खुशी में मनाया जाता है, लेकिन वर्तमान समय में यह सुख दुख में बदल रहा है। हम सभी को एकजुट होकर इस समस्या का समाधान करना है। पटाखों का हानिकारक वर्णन चाणक्य जी ने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में किया है। फिरोज शाह तुगलक ने पटाखों का हानिकारक वर्णन अपने शासनकाल में किया है। दारा शिकोह, जो कि मुग़ल टाइम पीरियड के थे, उन्होंने अपनी शादी के पेंटिंग में पटाखों का चित्रण किया है। BBC रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान समय में 20 से 25 लोग फैक्ट्री के कारखानों में उनकी मृत्यु हो जाती है। और इंडिया स्पेन रिपोर्ट के अनुसार एक फुलझड़ी जलाने का तात्पर्य 74 सिगरेट पीने के बराबर हानिकारक सिद्ध होता है, जो कि ये काफ़ी हानिकारक और गंभीर समस्या है। इसमें काफ़ी ज़्यादा विषैले धातु का प्रयोग होता है। चीन पूरे विश्व में पटाखों के निर्यात में नंबर 1 पर है, या फिर हम कह सकते हैं चीन पटाखों के उत्पादन में प्रथम स्थान प्राप्त करता है। द्वितीय पर भारत का 55% भाग तमिलनाडु राज्य के शिवकाशी शहर से पटाखों का उत्पादन होता है, जो कि काफ़ी गंभीर विषय है। इसमें काफ़ी हानिकारक धातु मैं आप सभी लोगों को बताना चाहता हूँ। पहला लिथियम, दूसरे नंबर पे इसमें आता है पारा, आर्सेनिक, एंटीमनी, सीसा। इन सभी धातुओं का प्रयोग होता है। और इसमें कोबाल्ट, क्रोमियम, इसमें विषैली गैसें SO2, N2O, CO, सल्फर, इन सभी का प्रयोग होता है। इनके हानिकारक प्रभाव काफ़ी ज़्यादा हैं। लेड, ये हमारे तंत्रिका तंत्र को काफ़ी ज़्यादा प्रभाव करती है। लेड, इससे मिनी माता रोग होता है, जिससे हम बहरे हो जाते हैं और बोल नहीं सकते। SO2, ये श्वसन की संबंधी समस्याओं को काफ़ी ज़्यादा करता है। पौधों में ये क्लोरोसिस की मात्रा को कम कर देता है। N2O, आँखों में इससे जलन होती है, जिससे फेफड़ों में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। CO से ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट काफ़ी ज़्यादा होता है। कोबाल्ट की बात करें, इससे हमारी जो हार्ट मसल होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। क्रोमियम से अस्थमा रोग होता है और इससे आइज डैमेज हो जाती हैं, जो कि काफ़ी गंभीर विषय है, और इससे कैंसर भी होता है। हम सभी लोग पटाखों का प्रयोग ना करें, ना ही अपने परिवार में किसी को करने दें। यही हमारे भविष्य की उज्जवल कामना होगी। आप सभी लोगों से निवेदन है, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना और अपने आप को सैनिटाइज़र करते रहना। हर 1 मिनट में कम से कम करते रहना, या 5 मिनट में एक बार करते रहना, और अपने साथ जहाँ भी जाना सैनिटाइज़र का प्रयोग करना। और सभी लोग वैक्सीन लगवा लें, फर्स्ट डोज, सेकंड डोज। कोविशील्ड को वैक्सीन हमारे भारत ने अपनी योजना के तहत सारे शहर में, सारे राज्यों में, पूरे भारत में इसका इस्तेमाल हो रहा है। आप भी इसका फ़ायदा उठाएँ। जय हिंद, जय भारत।